weeds are unwanted herbs which grows faster than the crop. They compete with nutrition. They compete with main crop for nutrition from soil. Therefore, crops should be protected from weeds by first manual uprooting. एक एक करके उखाड़ सकते हैं. और बाय स्प्रेइंग हर्बिसाइड व्हिच इज आल्सो कॉल्ड एज weedicide. So what are herbicide or weedicide? Herbicide or weedicides are chemicals which selectively kills the unwanted herbs. Or weeds. बोलते थोड़ा सर और देखो
व्हाट आर वीड फ्री सीड्स? Farmers buy seeds for sowing. Nowadays, the seeds of the crops Seeds of the crops are selected and separated from any seed which can grow as a weed. Such packet of commercially available Seeds are called weed-free seeds. What do you understand from the term A, pests and B, pest control? Pests are animals or insects that damage crops. Example: aphid. These are the name of the pests: aphid, bean fly, moth, beetle, grasshopper, white fly,
vegetable bug, weevil, and so on. White fly. Weevil, vegetable bug, and so on. Pest control is protecting the crops from pests by killing them using chemicals. It's called as pest control. The chemical used to kill the pests are called as pesticides. The chemicals used to kill the pest is called pesticide. Please put your video on. It is not a good etiquette. When you are there in the class, then there should be a contact between the teacher and the student. I should be able to see you. You should be able to see me. Otherwise, we can talk by voice chat also. So put on the videos. Put on the videos, otherwise I will remove you from the group. Are you all writing? Show me your notebook. Good, Mahak. Show me your notebook. I want all notebook pages. I want to see all the notebook pages. Very good. Very nice class.
Now who will tell me what is pest control? Without seeing the book, tell me what is pest control. Who will read out? Or will say in his or her own language? Prince Dhanda, Himanshu Goyat. Yes, Deepak, please tell. Protecting them, animals and insects from pests. Protecting them, crops from pests. Very good. Who will name a few pests? Name any 5 pests which is found commonly in the plants. Aphid, bean fly, larva, moth, cornel worm, beetle, white fly, weevil, etc. Very good. So can we go to the next topic? Yes, sir. Next topic is storage of agricultural produce. And before that, it is harvesting. See page number 14. In page number 14, there is a topic called as harvesting. अभी क्या चल रहा है? Harvesting season चल रहा था ना, जहां फसल की हम कटाई कर रहे थे, है ना? फसल की कटाई जो करते हैं उसे हार्वेस्टिंग कहते हैं, ठीक है? कैसे कैसे करते हैं इसको? What are the different ways of harvesting? Harvesting is cutting the grown plants and separating the crop. Separating the crop using manual process or by heavy machines. अगर छोटा खेत है तो हम सिकल से कर सकते हैं, और बड़ा खेत होगा तो हम बड़े बड़े मशीन यूज करते हैं, नहीं? हार्वेस्टिंग के लिए. ये तो आप सभी ने देखा, अभी गेहूं की कटाई हो रही थी. तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं कटिंग या हार्वेस्टिंग. हार्वेस्ट करने के बाद क्या करना पड़ता है क्रॉप्स का? हार्वेस्ट कर लिया, क्रॉप्स निकल गए, फिर क्या करेंगे? क्या प्रोसेस होगा? स्टोरेज. अब हमें उसे बचा के रखना पड़ेगा. स्टोरेज नहीं बचा के रखेंगे तो क्या होगा? रेनी सीजन आने वाला है, बारिश मॉइस्चर गैदर कर लेगा, है ना? मॉइस्चर गैदर करेगा तो क्या होगा? सीड में कीड़े लग जाएंगे, फफूंदी लग जाएंगी, फंगस लगेगा, सड़ जाएगा, सीड्स की कीमत कम हो जाएगी, है ना? तो हमें स्टोर करना पड़ेगा. द क्रॉप्स आर स्टोर्ड इन कूल एंड डार्क प्लेस. इन कूल, जहां ठंडा जगह हो, कूल ड्राई, जहां सूखा जगह हो, और डार्क प्लेस. डार्क प्लेस क्यों? अगर सनलाइट आ जाए तो उसके ऊपर तो पहले थोड़ा बहुत मिट्टी रहता ही है, तो बीज ग्रो कर सकता है. इसलिए अंधेरे में रखते हैं, सूखे जगह में रखते हैं और ठंडे जगह में रखते हैं, है ना? मिट्टी का घर बना के. और बहुत सारे कोल्ड स्टोरेज भी बनाए गए हैं, ठीक है? पहले जमाने में कोल्ड स्टोरेज नहीं होते थे तो मिट्टी के घर में रखते थे. आजकल बड़े बड़े कोल्ड स्टोरेज होते हैं जहां पे बहुत दिनों तक फसल को रखी जा सकती है. तो कोल्ड स्टोरेज क्या होता है? कोल्ड स्टोरेज इट इज अ बिग स्टोर रूम टू कीप क्रॉप्स फॉर ऑफ सीजन. अब गेहूं के सीजन में तो हम सिर्फ गेहूं नहीं खाते, हम तो पूरे साल भर गेहूं खाते हैं. और हो सकता है कि अगले साल सूखा पड़ जाए, गेहूं ना रहे, गेहूं की उत्पाद ना हो पाए. इसलिए गेहूं को बचा कर रखना भी बहुत जरूरी है, चावल को बचा कर रखना भी बहुत जरूरी है. इसलिए सरकार क्या करती है? बड़े बड़े कोल्ड स्टोरेज बनाती है, उसमें किसानों से
बीजों को खरीद कर उसके अंदर स्टोर करके रखती है ना, अलग अलग क्वालिटी के, इसे कहते हैं कोल्ड स्टोरेज। दूसरा है ड्राई स्टोरेज, जहां पे भी कोल्ड स्टोरेज होगा वहां पे पानी तो होगा नहीं, ड्राई तो होगा ही होगा, सूखा रखना पड़ेगा। क्यों? चलो एक हाई ऑर्डर ऑफ थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन पूछते हैं कि व्हाई द स्टोरेज ऑफ सीड्स शुड बी इन ए कोल्ड ड्राई एंड डार्क प्लेस। बीजों को हम ठंडे जगह पे, सूखे जगह पे और अंधेरे में क्यों रखते हैं, कौन बताएगा? जो बीजों को रखी जाती है उसे सूखे जगह में क्यों रखते हैं? मनीत ढांडा, हाँ जी बोलो सर। क्योंकि वो गीले होंगे तो फिर वो सड़ जाएंगे। ठीक है, अगर ड्राई नहीं होगा तो उसमें कीड़े हो जाएंगे, ठीक है, लेकिन उसको अंधेरे में क्यों रखते हैं? हम उजाले में भी रख सकते थे, कोल्ड स्टोरेज में खिड़कियां रख सकते थे, खिड़कियां नहीं होती है, क्यों? क्योंकि सर ज्यादा गर्मी में भी गेहूं खराब हो जाते हैं। लाइट पड़ेगा तो बीज का पौधा बनने का चांस हो जाता है, क्योंकि सिर्फ गेहूं तो नहीं है ना, चावल तो नहीं है ना, आलू भी तो हो सकता है, प्याज भी हो सकता है, ठीक है, आलू सूखा हुआ, आलू सूखा हुआ प्याज, अगर उसमें थोड़ा भी सनलाइट आ जाएगा तो उसमें क्लोरोफिल डेवलप करने लगेगा, क्लोरोफिल ग्रीन पिगमेंट डेवलप करेगा, पौधा निकलने लगेगा, पौधा निकलेगा तो क्या होगा, वो खाने लायक नहीं रहेगा फिर, है ना। अब बाजार में आप आलू खरीदने जाओगे तो कैसा आलू खरीदोगे, जिसमें से पौधे निकले हुए हों या पौधे नहीं निकले हुए हों? पौधे नहीं निकले हो। जिंजर यानी कि अदरक, लहसुन है ना, गार्लिक और पोटैटो, आलू, ऑनियन, प्याज, इन सभी को हम कोल्ड ड्राई जगह में रखते हैं, क्योंकि इनमें सनलाइट पड़ने पे क्या होता है, इनमें से पौधे निकलने का चांस बढ़ जाता है। तो इसके आंसर को तीन पॉइंट पे लिखना, एक पॉइंट पे नहीं। चलो इसका क्वेश्चन भी मैं लिख देता हूँ, आंसर भी मैं लिख देता हूँ, नोट करना, ठीक है। क्वेश्चन इज Why the crops are kept in cold, dark and dry area? इसका पॉइंट लिखना, फर्स्ट हीट एंड मॉइस्चर, गर्मी और आर्द्रता हेल्प्स माइक्रोब्स टू ग्रो। जो कीटाणु है वो गर्मी में और आर्द्रता में, जहां पे मॉइस्चर होती है वहां पे ग्रो करता है ना, विच कैन स्पॉइल द क्रॉप। सेकेंड पॉइंट, सनलाइट मेक्स द क्रॉप ग्रो इनटू प्लांट्स। क्लोरोफिल may start developing, chlorophyll may start developing, so last segment, so crops are stored in cold, dark and dry place।
देखो अगर ये टॉपिक मैं किसी ऐसे बच्चे को पढ़ाता जो कि मुंबई में रहता हो या दिल्ली में रहता हो तो उसके लिए नई बात होती, आप लोगों के लिए नई बात नहीं है क्योंकि आप लोग देखते हो, है ना, हमारा जो हरियाणा है वो कृषि प्रधान एरिया है ना, यहाँ से पूरे देश को बहुत सारा भोजन मिलता है, आप लोग देखते हो इस चीज को, लेकिन इसके पीछे जो कारण है इस कारण को पढ़ना पड़ेगा। कोल्ड डार्क एंड ड्राई प्लेस, बहुत समय ऐसा होता है कि आपके पास ज्ञान होता है लेकिन लैंग्वेज नहीं होता एग्जाम में लिखने के लिए, है ना, आपको आता है, आप क्वेश्चन पढ़ के आपको लगेगा कि आपको आ रहा है लेकिन एग्जाम में आप लिख नहीं पाओगे, इसलिए हम क्या करते हैं क्वेश्चन आंसर सॉल्व करते हैं क्लास वर्क नोटबुक में, है ना, क्योंकि जानना और लोगों को बताना कि मुझे आता है दोनों में अंतर है, मेरी बात समझ में आ रही है? Yes, sir. तो ये मत समझना कि मुझे सब आता है, इसे प्रैक्टिस करना ताकि एग्जाम में आप इसको लिख पाओ अच्छे से, ये दो नंबर के क्वेश्चन में आ सकता है कि व्हाई द क्रॉप्स आर केप्ट इन कोल्ड डार्क एंड ड्राई एरिया, पहला क्या होगा हीट एंड मॉइस्चर हेल्प्स माइक्रोब्स विच कैन हेल्प माइक्रोब्स टू ग्रो विच कैन स्पॉइल द क्रॉप, सेकेंड सनलाइट मेक द क्रॉप ग्रो इन टू प्लांट्स क्लोरोफिल में स्टार्ट डेवलपिंग सो क्रॉप्स आर स्टोर्ड इन कोल्ड एंड डार्क एरिया। आप एक आलू लेना आज, ठीक है, एक आलू को लेके और खिड़की के पास रख देना, ठीक है, आप देखना धीरे धीरे जहां पे सनलाइट आएगा वहां पे हरा होने लगेगा वो, ठीक है, इसलिए फसल को हम अंधेरे में रखते हैं। लेकिन रखने से पहले धूप दिखाना जरूरी है, एक बार सुखा भी देते हैं ना अच्छे से, धूप से क्या होता है सूख जाता है, जो बीज होती है जो कच्ची बीज होती है उसमें अपना एक मॉइस्चर होता ही होता है, उस मॉइस्चर को हटाने के लिए हम पहले धूप दिखाना जरूरी है, एक बार अच्छे से धूप दिखा के उसको सुखा देते हैं, सुखाने के बाद उसके बाद फिर उसे स्टोर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, ग्रेनरीज, ग्रेनरीज एक टर्म है जहां पे हम ग्रेन्स को रखते हैं, आई बहुत बस दो मिनट और बैठी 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 एक टर्म है ग्रेनरीज आपके बुक में, पढ़ लिया तो बहुत इजी और नहीं पढ़ा तो नया टर्म कुछ नहीं है। ग्रेनरीज, ग्रेनरी इज अ स्टोरेज प्लेस, इट इज अ स्टोरेज प्लेस, वेयर ड्राई ग्रेन्स, ग्रेन्स किसे कहते हैं जो सीरियल क्रॉप्स होते हैं, जैसे लाइक वीट पैडी मेज मिलेट्स, ये सभी क्या हैं ग्रेन्स हैं, आर स्टोर्ड अभी हमारे इस बुक के कितने पेज बचे हुए हैं, और पेज नंबर 16 और पेज नंबर 17 और 18 जिसमें हमें क्या क्या पढ़ना है, और प्रोडक्शन ऑफ मिल्क पोल्ट्री प्रोडक्ट्स बर्ड फ्लू फिश प्रोडक्शन और हनी प्रोडक्शन पढ़ना है हमें, ठीक है। तो इसे मुझे पढ़ाने से पहले आप लोग एक बार रीडिंग पढ़िएगा बुक में, ठीक है, मेरे पढ़ाने से पहले एक बार आप लोग खुद रीडिंग पढ़िएगा, और डिक्शनरी से जो डिफिकल्ट वर्ड इसमें आपको लगता है अंडरलाइन करके उसके मीनिंग को लिख के रखिएगा, ठीक है। यस सर। और फिर नेक्स्ट क्लास में हम इन दो पेजेस को कंप्लीट करेंगे और बाकी के क्वेश्चंस को भी करेंगे, ठीक है।
इनमें से कई सारे क्वेश्चन आप नोट से देख के कर सकते हैं, जैसे पेज नंबर 21 का क्वेश्चन नंबर 1 का 1 से लेकर 10 तक कल हमने कर लिया था। क्वेश्चन नंबर 2 के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आप खुद कर सकते हैं, जैसे व्हाट इज खरीफ क्रॉप, व्हेन इज खरीफ क्रॉप सच एज मेज सोन, बताओ इसका आंसर, खरीफ क्रॉप को कब ग्रो करते हैं हम, व्हेन इज द खरीफ क्रॉप ग्रोन, इन रेनी सीजन इन मॉनसून सर, इन द मॉनसून टाइम, करेक्ट। व्हिच आर द टू एक्टिविटीज दैट प्रिपेयर द सॉइल फॉर ग्रोइंग क्रॉप, व्हिच आर द टू एक्टिविटीज व्हिच आर डन फॉर ग्रोइंग द क्रॉप्स, क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए कोई वो कौन सी दो गतिविधि करते हैं हम, मेन गतिविधियां सर सोइंग, सबसे पहले क्या करेंगे, सोइंग करेंगे या प्लॉइंग करेंगे, सोइंग, कैसे भाई, सबसे पहले प्लॉइंग करेंगे, जब तक हम प्लॉइंग नहीं करेंगे तो हम सोइंग कैसे कर सकते हैं, ओके सर, पहले खेत को जोतते हैं ना, संडे को जाया करो खेतों में, यस सर, हाथ बटाया करो और किचन गार्डन भी बनाओ, गमले में पौधे उगाओ, ठीक है, सीड्स को सो करने से पहले ओके सर सॉइल को पहले लूज करते हैं ताकि ऊपर का जो न्यूट्रिटिव लेयर है वो नीचे मिल जाए और जड़े जड़े फैलने के लिए जो सॉइल है वो हल्का हो जाए और पानी अच्छे से पास कर पाए और ऑक्सीजन का भी अच्छा मिक्सचर बन जाए सॉइल के साथ और उसमें जो अर्थ वार्म वगैरह है कीड़े वो भी चल पाए आराम से। तो पहले प्लॉइंग करते हैं, मिट्टी को जोतते हैं पहले, उसके बाद सीड्स डालते हैं, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप, है ना। तो विच आर द एक्टिविटीज दैट प्रिपेयर द सॉइल फॉर ग्रोइंग ए क्रॉप, प्लॉइंग, पहले प्लॉइंग, आफ्टर दैट एडिंग मैन्योर, पहले प्लॉइंग करेंगे उसके बाद उसमें खाद डालेंगे, खाद है ना, मैन्योर, मैन्योर ऐड करेंगे सर, यस सर, नेम ए क्रॉप व्हिच इज इन व्हिच सीडलिंग्स आर यूज्ड टू ग्रो ए क्रॉप, एक ऐसा क्रॉप का नाम बताओ जिसमें पहले बीज से छोटे छोटे पौधे उगा लिए जाते हैं, पैडी, पैडी राइस, वेरी गुड, पैडी क्या बोलते हैं पैडी को आप लोग अपने हरियाणवी लैंग्वेज में, डोंट नो सर, जीरी बोलते हैं, जीरी सर, जीरी, जीरी सर, है ना, उसको इंग्लिश में पैडी बोलते हैं और पैडी से निकलता है क्या, राइस, ठीक है। व्हाई इज अ चेक डैम बिल्ड, चेक डैम क्यों बनाई जाती है, कौन बताएगा सर, पानी को कंट्रोल करने के लिए, पानी को कंट्रोल करने के लिए, और पहला फ्लड से बचाने के लिए, दूसरा ओवर इरिगेशन, अतिरिक्त सिंचाई ना हो जाए, है ना, ज्यादा पानी ना खेतों में चला जाए, इसलिए चेक डैम बनाते हैं, कंट्रोल इरिगेशन एंड कंट्रोल फ्लड एंड टू गेट वाटर इन द ड्राई सीजन, जब एकदम पानी ना रहे चेक डैम से पानी मिल जाता है। व्हाट इज एपिकल्चर, ये मैंने नहीं पढ़ाया है, नेम एनी थ्री मिल्च एनिमल्स, ये हमने नहीं पढ़ाया है, फिर भी आपका जनरल नॉलेज होना चाहिए, मिल्च वर्ड आया है मिल्च से, हाँ, कोई तीन एनिमल का नाम बताओ, हाँ बोलो, रियरिंग ऑफ हनी बीज होता है ना सर, एपिकल्चर, एपिकल्चर इज रियरिंग ऑफ हनी बी टू गेट हनी, एपिकल्चर मतलब रियरिंग ऑफ हनी बीज, मधुमक्खियों का ग्रो करके उसमें yes, से मधु निकालना। नेम एनी थ्री मिल्च एनिमल्स, कोई तीन एनिमल का नाम बताओ जिससे हमें दूध मिलता है सर, काऊ सर, काऊ, कैमल, बफेलो, बफेलो, गोट, गोट, कैमल, वेरी गुड, यानी कि आप इसको लिख सकते हैं अपने लैंग्वेज में। अब व्हाट इज मेंट बाय क्रॉप रोटेशन, ये तो खूब किया था हमने कल, है ना, तो क्वेश्चन नंबर 2 मैं होमवर्क दे रहा हूं, इसे अपने लैंग्वेज में आप लिख के कॉपी को मुझे व्हाट्सएप करके भेजें, इस पेज को सॉल्व करके अपने क्लासवर्क कॉपी में इसका फोटो खींच के मुझे व्हाट्सएप करके भेजिएगा, ठीक है, ओके सर, यस सर, आज वाला काम, आज वाला काम, एक्सक्यूज मी सर, यस,
यस चीफ सर, ये जो आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन करवा रहे हैं ये आप फेयर नोटबुक में करने हैं? एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है, जो तुम्हारे टेक्स्ट बुक में जो पैराग्राफ है उस पैराग्राफ को मैंने क्वेश्चन में कन्वर्ट कर दिया है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है, किताब से बाहर कुछ भी नहीं पढ़ा है। तुम्हारे टेक्स्ट बुक में जो पैराग्राफ है उस पैराग्राफ को मैंने क्वेश्चन में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है? यस सर, ये फेयर नोटबुक में करनी है। हाँ जी, फेयर नोटबुक में करनी है। यस सर, ठीक है, इस नोटबुक में ही करनी है। अभी संतुष्ट हो? कुछ पूछना है तो पूछो। यस सर। संतुष्ट हो गए? यस सर। मैं जाऊं अब? यस सर। फिर मिलेंगे, विल सी यू अगेन। बाय सर। Bye, sir. Bye, sir.